और साथियों देखिए ट्रैक्टर कितना अच्छे लग रहे हैं, पुराना मॉडल है। आप सभी को पसंद आए तो ऐसा ट्रैक्टर बनवा लेना। ये ट्रैक्टर है न्यू हॉलैंड 36, इनके आगे टी गुड्डी लगा हुआ है टायर। वो इधर आया इनका रेम बहुत अच्छे लग रहे हैं, डबल रंग है। टायर में लगा है अलायंस कंपनी का रेडियल। आगे लगा हुआ 1016 टी गुड्डी, बहुत मेहनत करके बनाया होगा। इनके सलेंसर देखो, ये टायर है 4 लाइन वाला 16-16। बम्पर कितने अच्छे हैं। सोलह टायर 4 लाइन वाला ATF कंपनी का है। रिम में फिटिंग हो जाएगा तो अगले ब्लॉग में हम शेयर करेंगे। 16 टायर ज़रूर देखिएगा हमारे चैनल में, सिंह सिंटू चैनल में बने रहिए, हम व्यू करते रहेंगे, आप सभी बात करेंगे। रेडियल टायर है, रिम में फिटिंग, हॉकी गुड्डी 550 45 22.5। JCB का टायर 916। फोर्कलिफ्ट का टायर है, टायर साइज 750-15 गैलेक्सी 1020 का टायर है। नमस्कार साथियों, आप सभी को टायर चाहिए तो आकर ले सकते हैं गिरन टायर सर्विस की दुकान में। नवा शहर पंजाब इंडिया से बिलोंग करता हूँ। यहाँ पर सभी कंपनी मिलेंगे और सभी साइज में और सही रेट में टायर मिलते हैं, नया पुराना सभी मिलते हैं। ट्रक टायर है, और जब ऐसे हमारे को मन किया ब्लॉग बनाने का तो हम बना लिए हैं। तो आप सभी बात पूरा करें, हम व्यू करते रहेंगे। पतले पतले टायर कतारी गन्ना खेत में चलता है। और ये देखिए 36 नंबर टायर दिखाते हैं, रिम में फिटिंग है, रेडियल टायर। बारह 4 36 टायर साइज, फार्म प्रो रेडियल 85 R1W ट्यूबलेस। इनकी हाइट बहुत है और रिम भी बड़ा होता है ऊंचाई में। सोलह
14 रेटिंग, ATF नैलून, टायर साइज 16-16। तो इनका बॉडी देख लीजिए, ट्रैक्टर में फिटिंग होते तो बहुत अच्छे लगते हैं। अपना पेंटर चाय पी रहा है, हम भी चाय पी रहे हैं। आप सभी को पीना है तो आ जाइए, हम सभी को हम चाय पिलाएंगे। जितने भी हमारे फ्रेंड हैं, पब्लिक हमसे बहुत प्यार करता है। ऐसे टायर ब्लॉग, ट्रैक्टर ब्लॉग, फार्मिंग ब्लॉग देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। देखिए यहाँ पर कंप्रेसर बहुत दूर में लगा हुआ है, चल रहा है, चलते रहता है भर दिन। 4 गो कंप्रेसर है यहाँ पर लगा हुआ है, ऐसा कंप्रेसर है बोकी कंपनी का। 5 साल हो गया, कुछ नहीं हुआ है अभी तक। पानी निकालते रहिए टाइम से, कुछ नहीं होगा। देखिए यहाँ पर जो रिम है ना, इनके बीच में चादर वेल्डिंग है। बहुत हैवी चादर होता है और मिग वेल्डिंग इनके ऊपर होता है, नॉर्मल वेल्डिंग नहीं होते हैं। $1016 BKT कंपनी का है। देखिए रिम के ऊपर टायर रखा हुआ है, BKT कंपनी का 1016 सिंगल लाइन। फिर आगे हैं 16-16 टायर। देखिए जिधर मर्जी चले जाइए बड़े भाई, आप सभी को टायर मिलते रहेंगे, रिम मिलते रहेंगे। 13-6-28 सीएट कंपनी का है। ये बर्तन है 13-6-28, सभी धाके सीएट का ही है। फिर इधर आ जाते हैं अलायंस MRF का। यहाँ पर सभी साइज मिल जाते हैं, ट्रैक्टर टायर, ट्रक टायर, बस, कार, मोटरसाइकिल, सभी चीज़ का। देखिए बड़े भाई, ये रेडियल टायर दिखा रहा हूँ। पहले हम नैलून दिखाया, तो ये वाला जो अभी व्यू कर रहा हूँ रेडियल टायर। बहुत अच्छे टायर होते हैं, रेडियल, स्लिप नहीं करेगा कभी। ट्रैक्टर में जान चाहिए बस। ये वाला MRF का है, बाकी सीएट का है, गुडियर का। इनमें देखिए 15-9-28 MRF कंपनी का टायर। पंद्रह 9-28 12 प्लाई नैलून टायर है। ऐसे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।